अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद उस्मान बशीर और आप देख रहे हैं डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं 59K में। 59K बजट है इस बिल्ड का। ये बिल्ड हमने अरशद भाई के लिए बनाई है जिनका ताल्लुक नूरपुर थल से है। इस पीसी के अंदर जो हमने कंपोनेंट लगाए उनके बारे में आपको बताऊंगा और इनकी प्राइस भी बताऊंगा कि इस वक्त क्या प्राइस मार्केट चल रही है और हमने इनको किस प्राइस पे लगा के दिए। इस वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलते हैं जी अपनी बिल्ड की तरफ जो हमने बनाई है जी 59K बजट में। इसमें जो हमने कंपोनेंट यूज किए हैं उसमें हमने i5 4th जनरेशन का प्रोसेसर यूज किया है। इसी तरह इसके अंदर हमने Q87 मदरबोर्ड यूज किया है 4 रैम स्लॉट वाला। i7 4th जनरेशन तक सपोर्टेड है और हार्ड ड्राइव जो है SATA हार्ड ड्राइव जो आप लगा सकते हैं। इसके ऊपर 6 हार्ड ड्राइव एक टाइम पे इसके साथ लगा के चला सकते हैं। फिर इसी तरह इसमें जो रैम लगा सकते हैं 8GB सिंगल स्टिक। एक तो इसकी जो स्टिक है बोर्ड की 4 रैम स्लॉट है, एक स्लॉट के अंदर आप 8GB सिंगल भी लगा सकते हैं। इस तरह टोटल आप 32GB तक इसको जो है वो अपग्रेड कर सकते हैं इस सिस्टम को। रैम जो हमने इसमें यूज की है 4GB की 2 स्टिक हमने यूज की है 1600 मेगाहर्ट्ज वाली। ये टोटल 8GB रैम हमने इसके साथ जो है वो लगाई है। इसी तरह इसके अंदर जो बाकी हमने 128GB SSD लगाई है, 500GB HDD लगाई है। SSD बताता चलूँ आपको तो एक्सटार की हमने 128GB SSD इसके साथ यूज की है। 3 ईयर वारंटी के साथ डेड वारंटी भी है। SSD की हम डेड वारंटी भी देते हैं। इस तरह इसके अंदर जो हमने हार्ड ड्राइव लगाई है 7200 RPM वाली 500GB HDD इसके साथ जो है वो हमने ऐड की है। बाकी इसके अंदर जो गेमिंग केस हमने यूज किया आर्मर का 4 फैन के साथ। फ्रंट इसका जो है मैश है, साइड इसका टेम्पर्ड ग्लास है। 4 फैन इसके अंदर लगे हुए हैं RGB, 3 फ्रंट पे और एक बैक पे इसके RGB फैन लगा हुआ है। टोटल 4 फैन के साथ ये गेमिंग केस इसके साथ हमने ऐड किया है। और इसके अंदर जो हमने पावर सप्लाई यूज की है एनटेक की 500 वोल्ट 80+ पावर सप्लाई हमने जो है इसके साथ जो है वो यूज की है। बाकी लास्ट पे ग्राफिक कार्ड बताता चलो तो इसके अंदर जो ग्राफिक कार्ड हमने यूज किया है वो RX 560 4GB ग्राफिक कार्ड यूज किया है। इस गेमिंग बिल्ड के अंदर 128 बिट ग्राफिक कार्ड है। XFX का ग्राफिक कार्ड हमने इसके साथ यूज किया है। प्राइजेस हमने जो है पुरानी अभी जो चल रही है वही इसके साथ हमने ऐड किए हैं। नई प्राइजेस अपडेट होंगी तो हम अपने चैनल पे आपको जरूर अपडेट करेंगे, लेकिन ये माइंड में रखें, माइंड अपना थोड़ा सा बना लें कि प्राइजेस हो सकता है इंक्रीज हो जाए, क्योंकि आपको पता है कि डॉलर जो है वो 240 में चला गया और जो इसकी हमें यहाँ से भिजवाना पड़ता है इंपोर्ट के लिए वो 250 में हमें जो है वो $1 पड़ता है। तो जो भी इसकी कैलकुलेशन होगी इनकी प्राइसेस की डॉलर में वो 250 के हिसाब से जो कैलकुलेट होगी जो भी प्राइस निकलेगी वो प्राइस हम आपको जरूर अपडेट करेंगे। अब इनकी प्राइसेस की तरफ चलते हैं तो सबसे पहले हम प्रोसेसर की बात करेंगे। इसमें हमने i5 4th जनरेशन 4570 प्रोसेसर यूज किया है, यानी कि 4570 प्रोसेसर इसके साथ यूज किया है। उसकी मार्केट प्राइस जो है वो अभी भी जो है तकरीबन 93 से 9500 तक चली गई, लेकिन हम 9000 में इस बिल्ड के साथ यूज कर रहे हैं। बाकी इसके अंदर हम Q87 मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं 4 रैम स्लॉट में। इसकी जो मार्केट प्राइस है वो 7500 पे चली गई है, लेकिन हम 7000 में इस बिल्ड के साथ यूज करेंगे। फिर इसी तरह इसमें जो SSD हम यूज कर रहे हैं वो 128GB SSD यूज कर रहे हैं। एक्सटार की 3000 रुपए की हम वो ऐड कर रहे हैं। 3 साल की वारंटी भी दे रहे हैं, लेकिन इनकी प्राइसेस भी इंक्रीज हो गई हैं। लेकिन हम अभी जो है पुरानी जो है रेट है वही रिपीट कर रहे हैं, पुराने रेट पे इनको लगा के दे रहे हैं। इस तरह 8GB हम रैम इसके अंदर लगा रहे हैं, 4GB की 2 स्टिक हम लगा रहे हैं। इसकी जो टोटल प्राइस बनती है 4000 बनती है। 8GB रैम की हम 4000 में इसके साथ ऐड करेंगे। 500 वॉट की पावर सप्लाई हम इसके साथ यूज कर रहे हैं। उस पावर सप्लाई की जो प्राइस है इस वक्त 4000 में चली गई है। 3500 में इस बिल्ड के साथ हम यूज करेंगे। 500GB की जो HDD यूज कर रहे हैं 2500 मार्केट प्राइस है, लेकिन हम जो है वो 2000 में यानी कि 2000 रुपए में इस बिल्ड के साथ यूज करेंगे। इसी तरह हम RX 560 4GB ग्राफिक कार्ड XFX के इसके साथ यूज कर रहे हैं। 22000 में इस बिल्ड के साथ हम जो है वो यूज करेंगे। और गेमिंग केस जो है वो हम इसके साथ जो है वो 9500 का यूज कर रहे हैं। इसकी प्राइस भी तकरीबन 10,000 से 10,500 तक चली गई है। जो बिल्ड हमने बनाई है 59K में टोटल ये बिल्ड हमने बना के दी अरशद भाई को। आपको मैंने इसका बताया कि जिनका ताल्लुक जो है वो नूरपुर थल से है, नूरपुर थल से हमारे पास आए हैं, इनके लिए हमने 59K में ये बिल्ड बनाई है।
अगर आपको ये बिल्ड पसंद आई है तो प्लीज इस बिल्ड को बाय करना चाहते हैं, इसके अलावा कोई बिल्ड बाय करना चाहते हो तो नीचे स्क्रीन पे हमारा व्हाट्सएप नंबर शो हो रहा है, आप वहाँ पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम व्हाट्सएप मैसेज कोशिश किया करेंगे आप सुबह 11 से रात 11 बजे के दरमियान किया करें। उस टाइम जो है हमारा टाइमिंग है शॉप की, उस वक्त हम जो है ऑनलाइन भी होते हैं और मैसेजेस के रिप्लाई भी कर रहे होते हैं। तो कोशिश करें अगर आप कॉल भी करना चाहते हैं तो इसी टाइम के दौरान करें ताकि आप सबकी कॉल्स भी अटेंड हो सके और आप लोगों को टाइमली इसका रिप्लाई भी आ सके। इसके अलावा हमारा जो जीपीयू का स्टॉक आ रहा है इंशाल्लाह वो भी 2 से 3 दिन में आ जाएगा। कस्टम क्लियरेंस में पड़ा हुआ है, कस्टम में इसलिए पड़ा हुआ है कि आपको पता है कि इम्पोर्ट पे बैन किए हुए गवर्नमेंट ने। उम्मीद है कि कल इसकी कोई न्यूज आ रही है तो इम्पोर्ट पे बैन शायद हट जाए या कुछ सामान निकलना शुरू हो जाए, तो साथ ही जैसे ही इम्पोर्ट से बैन हटेगा कोई न्यूज आ जाएगी तो इंशाल्लाह हमारा स्टॉक भी क्लियर हो जाएगा। इस दफा हमारा स्टॉक काफी इकट्ठा हो गया, वहाँ पे इंशाल्लाह आपको अच्छी खबर देंगे और आप लोगों के लिए बड़े अच्छी प्राइसेस लेके आ रहे हैं और प्राइसेस भी अपडेट करेंगे। जिस तरह लोगों ने प्राइसेस इंक्रीज कर दिए हैं, अभी उनके पास पुराने स्टॉक पड़े हैं तो पुराने स्टॉक पे उन्होंने प्राइसेस इंक्रीज कर दिए हैं, फिर डॉलर रेट हाई हो गए हैं। हालांकि उनके पास पुराना स्टॉक पड़ा है तो पुराने स्टॉक पे आपको रेट दें तो वो पुराने वाले रेट ही देंगे, लेकिन हम जो है इंशाल्लाह आपको नए स्टॉक में से भी अपने में से जो है वो आपको कोशिश करेंगे पुराने रेट रिपीट करने की। अगर उसमें भी चीज इंक्रीज हुई तो मैं आपको जरूर अपडेट करूंगा। उसके लिए हमारी तरफ से माजरत है, माजरत इसलिए कि रेट बढ़ रहे हैं और हमें बड़ा दुख होता है कि जब रेट बढ़ते हैं और हम कस्टमर को गाइड करते हैं तो बड़े दुखी दिल के साथ कर रहे होते हैं, लेकिन इसमें हमारी जो है कोई कह लें कि हमारे हाथ में नहीं, ये सारा डॉलर की प्राइसेस की वजह से सारा जो है वो इंक्रीज हो रहा है। बाकी जो है इंशाल्लाह गेमिंग की सारी एसेसरीज जो हमारे पास अवेलेबल हैं, हमारी वेबसाइट जो भी अपडेट के फेज में है। इंशाल्लाह आपने अगर कोई भी ऑर्डर करना हुआ तो आप हमारी वेबसाइट से कीजिएगा, हम उसको अपडेट कर रहे हैं, इंशाल्लाह जल्द ही अपडेट हो जाएगी तो हम आपको अनाउंस कर देंगे। आप स्कूलसे.com पे जाके भी प्रोडक्ट डायरेक्ट बाय कर सकते हैं, कोई भी बिल्ड बाय करना चाहें तो वहाँ पे आपको आपके बजट की बिल्ड्स मिल जाएंगी, आप वहाँ से भी बाय कर सकते हैं। फिर मुझे तो इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्टेंट के साथ और नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज। तू इशारा करी जा।